एक घने जंगल में 3 दोस्त रहते थे। हाथी, चिड़िया और कछुआ। तीनों की दोस्ती पूरे जंगल में मशहूर थी। एक दिन जंगल में भयंकर गर्मी पड़ने लगी। तालाब का पानी सूखने लगा और सभी जानवर परेशान हो गए। कछुआ उदास होकर बोला, अगर पानी खत्म हो गया तो हम क्या करेंगे? चिड़िया आसमान में उड़कर दूर दूर तक देखने लगी। कुछ देर बाद वो वापस आई और बोली, जंगल के उस पार एक छोटा सा तालाब अभी भी भरा हुआ है। हाथी बोला, लेकिन रास्ता लंबा और मुश्किल है, छोटे जानवर वहां तक नहीं पहुंच पाएंगे। तभी कछुए ने एक योजना बनाई। अगले दिन हाथी ने अपनी पीठ पर कछुए को बैठाया और धीरे धीरे चलने लगा। चिड़िया आगे उड़कर रास्ता दिखाती रही और खतरे से सावधान करती रही। रास्ते में एक बड़ा गड्ढा आया। हाथी ने अपनी सूंड से मिट्टी भरकर रास्ता समतल कर दिया ताकि सब सुरक्षित पार कर सकें। आखिरकार तीनों दोस्त नए तालाब तक पहुंच गए। वहां बहुत सारा साफ पानी था। उन्होंने बाकी जानवरों को भी बुलाया और सबकी प्यास बुझाई। सभी जानवर खुशी से बोले, सच्चे दोस्त वही होते हैं जो मुश्किल समय में साथ दें। उस दिन से हाथी, चिड़िया और कछुआ और भी अच्छे दोस्त बन गए और हमेशा एक दूसरे की मदद करने लगे।